राधे राधे सभी को। मौसम बदलते हुए हमें सर्दी जुकाम होना नॉर्मल सी बात है। कई बार ऐसा हो जाता है कि हमारे सर्दी जुकाम कई दिन ले लेता है, नहीं ठीक होता। बच्चों में भी यही चीज़ होती है। तो कई चीज़ें हैं, जैसे हमारा खान पान, मौसम के अनुसार हम अपने आप को ढालने के लिए उस हिसाब से खाना नहीं खाते। जैसे अब सर्दियाँ आ रही हैं, स्टार्टिंग के टाइम से ही हमें गर्म चीज़ें खानी शुरू कर देनी चाहिए। बाजरा है, ज्वार है, रागी है, ये सारी चीज़ें। पर हम नहीं खाते, हम नॉर्मल खाना ही खाते हैं। तो इस वजह से भी हमारा सिस्टम थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम भी हो जाती है, क्योंकि जठराग्नि हमारी इस मौसम में ठंडी पड़ जाती है। तो कुछ एक योगासन है जिनको करने से सर्दी जुकाम और पेट की समस्याओं में बहुत आराम मिलता है। शुरू करते हैं हम। सबसे पहले वाम भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका आपको पता है, पूरी सांस लेके नीचे छोड़ते हैं। जब सांस लेते हैं तो ऊपर, छोड़ते हैं तो हाथ नीचे, पूरा प्रेशर लगाते हैं हम। वाम भस्त्रिका में क्या करना है हमें, राइट थंब से राइट नॉस्ट्रिल क्लोज करनी है, लेफ्ट से इनहेल, पेट अंदर की तरफ हो जाएगा हमारा, एक्सेल, ये एक साइड से हो गया। दूसरी साइड से भी हमें ऐसे ही करना है। नॉस्ट्रिल बंद करनी है, दूसरी नॉस्ट्रिल से लेना है, इनहेल एक्सेल करना है पूरे प्रेशर के साथ। रिलैक्स। दोनों साइड से ऐसे करने से 10 से 12 बार कम से कम हमें ये करना है। इससे क्या होगा, हमारे नाक में जो भी है, जब जुकाम होता है तो हमारी नाक बंद हो जाती है। इतने प्रेशर से इनहेल एक्सेल करने से जो कफ या बलगम है वो हमारा बाहर निकल जाएगा, जिससे कि हमें रिलीफ मिलेगा। दूसरा आसन है भुजंगासन। भुजंगासन के लिए सबसे पहले मैट पे पेट के बल लेट जाएं, दोनों हाथ कंधे के साइड में, फोरहेड जमीन पे, इनहेल करते हुए बिल्कुल सीधा, रिलैक्स। एक बार फिर, रिलैक्स। अगला आसन पवन मुक्त आसन। पवन मुक्त आसन के लिए पीठ के बल लेट जाएंगे, दोनों घुटने को मोड़ के चेस्ट के पास लेके आना है, और उसके बाद गले से लगा, जैसे हम किसी से गले मिलते हैं वैसे करना है। यहाँ पे होल्ड करना है। रिलैक्स। अगला आसन है भुजंगासन। भुजंगासन में बैठना, नॉर्मल पोजीशन है ये आप खाना खाने के पास भी बैठ सकते हैं। भुजंगासन, वज्रासन, सॉरी वज्रासन, मुझे भुजंगासन मैंने बोल दिया गलती से। भुजंगासन जब हमने किया था तो उसको करने से हमारी चेस्ट ओपन होती है। चेस्ट ओपन होने से हमारे फेफड़ों की क्षमता बढ़ जाती है कि हम गहरी लंबी सांस ले सकते हैं और छोड़ सकते हैं।
किसी भी आसन को करते टाइम ये ध्यान रखें, आपको इनहेल और एक्सहेलेशन पे ध्यान देना है, जिससे आपकी कोई भी वो दिक्कत हो तो उसमें आराम मिले। तो इसलिए योग का सहारा लें। बदलते मौसम के साथ भी आप अपने शरीर के साथ अच्छे से डील कर सकेंगे। आपको बीमारियां इतनी आसानी से घेर नहीं पाएंगी। राधे राधे।